गाइस हम बात करने वाले हैं टसन डीएमआर सिरप के ऊपर। टसन डीएमआर सिरप खांसी में उपयोग की जाने वाली सिनकेम लैबोरेटरी की बेस्ट सिरप है, जो नाक फेफड़ों में जमे हुए कफ को ढीला करती है, जिससे खांसी में आराम होता है। अस्थमा के पेशेंट भी इस सिरप का उपयोग करते हैं। आपको लंबे समय से खांसी की समस्या बनी है तो यह सिरप आप डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह से ले सकते हैं। सूखी खांसी के लिए यह सिरप बहुत ही असरदार है। दोस्तों, जब भी हमें या हमारे परिवार में किसी को भी खांसी की समस्या हो जाती है तो हम मेडिकल स्टोर पर जाते हैं और सिरप लेके आते हैं, और कभी कभी हमारी खांसी ख़त्म नहीं होती। इसका मुख्य कारण खांसी का कई प्रकार का होना है। सूखी खांसी में आपको टसन डीएमआर सिरप का उपयोग करना है। इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, सेट्रेजिन, फेनाइलेफ्रीन, एम्ब्रोक्सोल, गुआफेनेसिन एवं सोडियम सिट्रेट पाया जाता है, जिसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, सेट्रेजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड 5 mg, फेनाइलेफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg और एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg, गुआफेनेसिन 100 mg, सोडियम सिट्रेट 75 mg मिला हुआ होता है। टसन डीएमआर सिरप 100 ml का प्राइस इस समय 120 रुपये है और 60 ml वाली टसन डीएमआर सिरप का प्राइस इस समय 82 रुपये है। इस सिरप के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट जैसे उल्टी होना, पेट खराब होना। इस सिरप में जो कंटेंट मिलाए गए हैं, आपको यदि इनमें से किसी कंटेंट से एलर्जी है तब यह सिरप आपको नहीं लेना है। थैंक यू फॉर वाचिंग।